हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप सब अच्छे होंगे। तो आज हम वीडियो लेके आए हैं एक फ़ोन की अनबॉक्सिंग की। जी हाँ, जो फ़ोन मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है, ये देखिए। और ये हमारा फ़ोन है। तो इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले मैं आपको दोस्तों को कहना चाहूँगा कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, शेयर करें, और किसी को कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी सजेशन देना हो, कोई भी बात हो तो मुझे कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, तो ये मैं आपसे बोलना चाहता था। और बाकी आपको अपने चैनल का तो पता ही है, अनबॉक्सिंग किंग कुबेर में अनबॉक्सिंग आपके लिए करता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम अपनी अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये कुछ बॉक्स है हमारा इस तरीके से, जो फ्लिपकार्ट की तरफ से हमें मिला है, और ये हमारा बिल है। ओके, तो इसको हम यहाँ से खोलते हैं। हमने बॉक्स खोल दिया, यहाँ से अपना बिल निकाल लिया। तो दोस्तों ये है हमारा बिल, जो हमें फ्लिपकार्ट की तरफ से मिलता है। और ये ऑर्डर मैंने किया था कब किया था भूल गया यार, कब किया था। ये ऑर्डर मेरे को मिला वैसे 15 मई में, और मैंने 16-17 मई में ऑर्डर किया था। ये मतलब 3-4 दिन में ये मेरे को मिल गया था। हाँ, बहुत जल्दी इसकी बॉक्स फास्ट डिलीवरी हुई है, और मतलब 3-4 दिन में ये आ गया था मेरे पास। तो ये है हमारा बॉक्स, इसको अब हम ओपन करते हैं इसके। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पे इन्होंने कुछ एड्रेस वगैरह ये कर रखा है। इसको हम यहाँ से खोलते हैं, यहाँ से खोलते हैं, यहाँ से खोलते हैं। ये हमने कट कर दिया, और खोलते हैं ऐसे। ये हमने खोल दिया। खोलने के बाद हमें मिलती है अंदर अपना बॉक्स फ़ोन का, और यहाँ पे कुछ बबल रैप मिलते हैं। हम उनको हटा देते हैं, इसको हटा के रखते हैं हम साइड में। और हमने बॉक्स साइड में रख दिया। तो यहाँ पे हमें मिलता है अपना फ़ोन का बॉक्स। फ़ोन का नाम है सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट। आप देख पा रहे होंगे, सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट। तो चलिए अब हम इसको खोलते हैं और आपको प्रॉपर इसकी अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट, और ये बॉक्स हमें मिलता है। ये देखिए, यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट की ब्रांडिंग है। यहाँ पे कुछ इन्होंने इसकी अंदर का छाप रखा के बॉक्स के अंदर हमें ये मिलता है, ये मिलता है। क्या क्या मिलता है, एक हमें मिलता है फ़ोन, एक डाटा केबल, एक ट्रैवल अडॉप्टर, एक यूएसबी यूज़र मैनुअल और सिम इजेक्टर पिन। और इसकी एमआरपी आ रही है 17,900 रुपये। जी हाँ, 17,900 रुपये इसकी एमआरपी है। ये हमारा फ़ोन है। ये देखिए बॉक्स, सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट 64 GB वाला वेरिएंट है। 3 GB इसमें रैम है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, 4G है, 64 बिट ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, और ये अपनी फुल HD डिस्प्ले है 30.8 के रेशियो की, और 64 GB मेमोरी है, डुअल सिम है, और सिम कार्ड है इसका SD कार्ड इसे सपोर्ट करता है। 256 GB का 33,000 mAh की बैटरी है, 3300 mAh की और ये हमारा बॉक्स है। ओके, इसकी अब हम यहाँ से ये खोल देते हैं। ये हम खोलते हैं इसको यहाँ से ऐसे, और ये हमने हटा दिया। ये हम इसको हटा देते हैं। ठीक है जी दोस्तों, तो हमें मिलती है यहाँ पे अपनी डिवाइस, और यहाँ पे कुछ इन्होंने लगा के और सील। ये देखिए, डू नॉट एक्सेप्ट इफ द सील इज ब्रोकन। तो भाई अगर आपको पहले से सील इसकी टूटी हुई मिलती है फ़ोन की, कहीं से शॉप ऑफ से आप लेते हैं, तो ना लें। ठीक है, क्योंकि कुछ भी चेंज नहीं कर सकता, कुछ भी हो सकता है। ये देखिए, हमने बॉक्स को खोल लिया है। अब हम अपनी डिवाइस निकालते हैं बाहर, और ये इसको हम निकालते हैं बाहर। तो हमें मिलता है, ये खाली हो गया, इसको हम साइड में रखते हैं। और ये देखिए, फ्रंट में हमें मिलती है अपनी डिवाइस। ये देखिए, बिल्कुल सील पैक कवर में। ठीक है, अभी हम इसको रखते हैं साइड में, और हम इसको बॉक्स को यहाँ से खोलते हैं। खोलने के बाद हमें मिलते हैं यहाँ पे यूज़र मैनुअल्स और सिम इजेक्टर टूल। यहाँ पे हमें अपना सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है। ये हमें यूज़र गाइड्स मिल जाते हैं, और देखते हैं इसके अंदर यहाँ पे हमें मिलती है USB केबल रेगुलर वाली मिलती है हमें, टाइप C नहीं है। ठीक है, उसके बाद भैया हाँ, सैमसंग के हेडफोन इसमें नहीं है, और यहाँ पे हमें मिल जाता है अडॉप्टर। ये देखिए दोस्तों, अडॉप्टर के हम पढ़ लेते हैं क्या है। 5 वोल्ट का ये अपना है
अडाप्टर। ठीक है, चलिए अब हम रखते हैं साइड में, ये रख देते हैं और ये भी रख देते हैं। तो ये है हमारी डिवाइस। ये देखिए यहाँ पे हमें फूड ऐसे शील्ड मिलती है। अब हम इसको यहाँ से खोल लेते हैं। ये खोलने के बाद हमारी डिवाइस हमारे हाथ में है। ये देखिए, ये फ्रंट पे भी इन्होंने इस पे कुछ चढ़ा रखा है। इसको हम कर लेते हैं बूट। ये हमारा फिंगरप्रिंट सेटअप हो रहा है और ये सेट हो गया है। कंटिन्यू करते हैं, डन करते हैं इसको, जल्दी से फ़ोन को करते हैं ऑन और इसको हम करते हैं स्किप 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 फिनिश लेटर। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा फ़ोन हो गया है फर्स्ट बूट और ये फ़ोन हो गया हमारा स्टार्ट। ये हमें इसके अंदर मिलता है, ये देखिए, अरे वाह, खुलते मैसेज पे आ गए। सबसे पहले हम इसका फिंगरप्रिंट ही चेक करते हैं। ये देखिए, काफ़ी अच्छी स्पीड है। बहुत अच्छी स्पीड है फिंगरप्रिंट की। और यहाँ पे हम जाते हैं इसकी गैलरी में नहीं, यहाँ पे हम जाते हैं इसकी सेटिंग में। सेटिंग कहाँ है सारे यार, यहाँ हम जाते हैं इसकी सेटिंग में। तो यहाँ पे हम अबाउट जाते हैं फ़ोन और जाते हैं हम डिवाइस और माय फ़ोन नंबर। अरे कहाँ है सैमसंग? सेटिंग में गए, हम जाते हैं यहाँ पे मेमोरी में और यहाँ पे हम देखते हैं हमें कितना स्टोरेज मिल जाता है। ये देखिए दोस्तों, 64 GB में तो यहाँ पे हमें मिलता है 53 GB फ्री। और ये देखिए यहाँ पे कुछ दिखा रहा है मेमोरी फ्री 1.3 GB और ये पता नहीं क्या क्या है। बाकी सब ठीक है। इसका कैमरा चेक कर लेते हैं। कैंसिल। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारे फ़ोन का कैमरा है। काफ़ी अच्छा कैमरा है। और यहाँ पे हम फ्रंट कैमरा चेक करते हैं। ये देखिए, ये फ्लैश की वजह से दिखाई नहीं दे पा रहा, बट कैमरा बहुत अच्छा है। तो दोस्तों, ये थी हमारी अनबॉक्सिंग सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट 64 GB की। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके लिए नई ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। और नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि जैसी कोई नई वीडियो ऐसी आए तो आपको एकदम पता चल जाए। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।